الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان صدق الله العظيم خواتین و حضرات شارٹ کورسز کی تیاری کے حوالے سے یہ آج تیسری نشست ہے. گزشتہ دو نشستوں میں ہم نے شارٹ کورسز کے مختلف پہلوؤں سے گفتگو کی, شارٹ کورسز کی مبادیات کا مطالعہ کیا, اساسیات کو دیکھا اور اس کے علاوہ جو مؤثر کورسز ہیں ان کی خصوصیات کیا کیا ہیں اور کورسز میں تاثیر پیدا کرنے کے لیے ترتیب کیا رکھنی چاہیے اس کے حوالے سے ہم نے تفصیلی پڑھا. آج ہم کوشش یہ کریں گے کہ جو بھی ہم کورس کروا رہے ہیں تو کورس کروانے کے دوران جو ہمارا ابلاغ ہے, ہم نے جو بات پہنچانی ہے آڈینس تک, مخاطبین تک, طلبہ و طالبات تک, وہ پہنچانے کا انداز طرز کیا ہوگا اور اس کے کون کون سے ٹولز ہیں جن ٹولز کو ہم استعمال کر سکتے ہیں, جن آلات کو استعمال کر کے ہم اپنے ابلاغ کو, اپنے تدریس کو, اپنی تقریر کو, واعظ کو, نصیحت کو زیادہ بہتر اور زیادہ مؤثر انداز سے پہنچا سکتے ہیں, اس حوالے سے بات ہوگی. تو اس دوران آپ کے جو سوالات ہوں گے ان سوالات کو بھی لیا جائے گا, اور چونکہ آج شارٹ کورسز کی یہ آخری کلاس ہے تو میری کوشش یہ ہوگی کہ اس حوالے سے کوئی بھی آپ کا سوال ہو تو وہ ضرور آپ یہاں پر کر لیجئے گا, تو اس کا جواب فوراً ہی انشاءاللہ العزیز کوشش ہوگی کہ دیا جائے. جہاں تک ابلاغ کی بات ہے, پہنچانے کی بات ہے, تو یہ بات یاد رکھیے کہ الفاظ آپ کے ہوتے ہیں اور ان الفاظ, جن الفاظ کو آپ نے استعمال کیا ہوتا ہے ان کے معنی نہیں ہوتے, ہاں لوگ انہیں مانا دیتے ہیں, لوگ انہیں مفہوم کا جامہ پہناتے ہیں. تو اس لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ جو آپ کہنا چاہتے ہوں, جو آپ کی مراد ہو, اسی مراد کو لوگ بھی سمجھیں, وہی مراد لیں, وہی مفہوم لیں, وہی معنی پہنائیں لوگ جو آپ معنی پہنانا چاہتے ہیں یا معنی دینا چاہتے ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ جب بھی ہم گفتگو کریں کسی سے مخاطب ہوں تو ہمارا جو ابلاغ ہے اور ابلاغ کے جو ٹولز ہیں وہ ان کا استعمال بہتر سے بہترین ہونا چاہیے, اور ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ یہاں پر ہم کون سا ٹول استعمال کریں گے تو ہمارے مخاطبین کے لیے یہ والا ٹول زیادہ مؤثر, زیادہ بہتر اور زیادہ فائدہ مند ہوگا. یہاں پر ایک بات ضرور یاد رکھیے, وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کہیں پر بھی کوئی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں, کوئی کورس کروا رہے ہیں, کوئی کلاس آپ نے دینی ہے یا کوئی ٹریننگ سیشن کروانا ہے, وہ ایک دن کا واعظ ہو, لیکچر ہو, تو جو میسر وسائل ہیں آپ کے پاس ان میں تاثیر پیدا کیجئے اور انہیں مؤثر طریقے سے استعمال کیجئے, اور استعمال کرنے کے لیے بیٹھ کر ایک دفعہ سوچئے کہ یہ میرے پاس وسائل ہیں, ان وسائل کو میں کیسے استعمال کروں, ان وسائل سے کیسے میں فائدہ اٹھاؤں. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. بہت عرصہ پہلے جب میں نے پہلی دفعہ کلاس کا آغاز کیا تو میرے مخاطبین بڑی عمر کے افراد تھے اور عوام الناس کا مجمع تھا, تو اس وقت میرے پاس وسائل کم ہی تھے. لیپ ٹاپ تھا, پریزنٹیشن میں نے بنا لی. اب پریزنٹیشن بنا لی ہے لیکن پریزنٹیشن کو پریزنٹ کرنے کے لیے, لوگوں کو دکھانے کے لیے میرے پاس کوئی ایسے لوازمات نہیں تھے کہ میں ان کو دکھا پاتا. جب بیٹھ کر سوچو بچار کی تو سوچو بچار کے نتیجے میں جو کمپیوٹر کی ایل سی ڈی ہوتی ہے, کمپیوٹر جو ڈیسک ٹاپ ہے, کمپیوٹر کی جو ایل سی ڈی ہے, ایل سی ڈی کو میں نے پروجیکٹر کے طور پر استعمال کیا. ایل سی ڈی کو کنیکٹ کیا لیپ ٹاپ کے ساتھ, چھوٹی سکرین تھی, میرا خیال ہے کہ کوئی شاید 17 انچ ہوگی یا 21 انچ ہوگی, مجھے اب یاد نہیں ہے, غالباً 17 انچ ہوگی. اب وہ 17 انچ کی جو سکرین ہے
उसको मैंने इस्तेमाल किया, टेबल पर रखा और लैपटॉप मेरे पास हुआ करता था। लैपटॉप पे मैं प्रेजेंटेशन को ओपन करता और वो लोग उस पे देखते। तो लोगों के लिए ये एक नई चीज भी थी और पुरकशिश भी थी, लोग मुतवज्जे भी हुए और लोगों ने इसमें अच्छी कशिश महसूस की, लोगों को कुछ ना कुछ नजर आ रहा होता था। और चूंकि क्लास 2 घंटे की हुआ करती थी, तो 2 घंटे की क्लास में पढ़ाने के मवाद से के अलावा लोगों को इंगेज करना, लोगों को मुतवज्जे रखना, लोगों को थोड़ा फ्रेश करना, उसके हवाले से भी कुछ ना कुछ चीजें रोजाना सबक में जमा हुआ करती थी, जो लोगों को दिखाते भी थे, लोगों को सुनवाते भी थे और लोगों को इंगेज भी किया होता था। और उसमें यह था कि चूंकि तादाद काफी ज्यादा थी, कुछ लोगों को नजर नहीं भी आता पूरा, तो कोशिश ये की गई थी जो स्लाइड बनी हुई है उस स्लाइड में जितने अल्फाज को एक वाजे और फॉन्ट साइज को बड़ा किया जा सकता है उतना बड़ा किया जितना किया जा सकता था, और जहां नहीं किया जा सकता था उसको फिर कमजोरी से, खामी से या फिर मजबूरी से ताबीर बिल्कुल नहीं किया, बल्कि अज़राहे तफन्नन कह दिया करता था कि किसी को अगर नजर नहीं आ रहा तो आंखों को जूम करके देख लें, जूम कर लें। तो गोया के बस उसको एक तफरीही मूड और ऐसा नहीं था कि एक बंदा खामी को डिस्कस करता कि हाँ ये मजबूरी है, ये मसला है और इस वजह से ये नहीं कर सकते, ये भी एक अच्छा एक तासुर नहीं होता। तो बहरहाल जो मुयस्सर वसाइल आपके पास हैं उन मुयस्सर वसाइल का भरपूर इस्तेमाल कीजिए, ताकि जो बात आप पहुंचाना चाहते हैं वो भरपूर अंदाज से मुखातब तक पहुंचे। तो इसके लिए मुख्तलिफ टूल्स को हम इस्तेमाल कर सकते हैं, और उन टूल्स में एक तो ये है कि आप प्रेजेंटेशन, एक तो ये है कि व्हाइट बोर्ड का इस्तेमाल, जब आप कोई भी लेक्चर तैयार करें किसी भी मौजू से मुतालिक हो, और यहाँ पर चैट बॉक्स में आप मौजू भी लिख सकते हैं कि फला मौजू है, फला मौजू पर मैंने कोई शॉर्ट कोर्स करवाना है, फला मौजू पर मैंने कोई वाज देना है, फला मौजू पर कोई लेक्चर होगा, फला मौजू पर कोई दर्स होगा। जी स्क्रीन तो शेयर है जी हजरत, वो जी, दाएं से बाएं या बाएं से दाएं स्क्रॉल कर लें, स्क्रीन आपको नजर आ जाएगी, जिसको स्क्रीन नजर नहीं आ रही। ठीक है जी। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि कोई भी कोर्स है, आप यहां पर चैट बॉक्स में कोई तहरीर भी कर सकते हैं नमूने के तौर पर, हम उसको डिस्कस कर लेंगे। आप व्हाइट बोर्ड का इस्तेमाल करें, अकायद पर कोर्स करवाना है, फर्ज किया अकायद के हवाले से आप कोर्स करवाना चाहते हैं, आप व्हाइट बोर्ड का इस्तेमाल करें, व्हाइट बोर्ड पर इस कोर्स का आप नाम लिखें, और जब आपने सबक पढ़ाना है तो जो भी उस दिन अकीदा पढ़ेंगे उस अकीदे का नाम लिख सकते हैं, अकीदे के मकासिद वहां पर तहरीर कर सकते हैं। जब व्हाइट बोर्ड पर साथ साथ आप बोल रहे होते हैं और व्हाइट बोर्ड पर लिख रहे होते हैं, तो होता ये है कि इंसान जब फकत बोलता चला जाता है तो जो सीखने वाला है तो सीखने की जो सेंसेस हैं, सीखने की जो जराए इंसान इस्तेमाल करता है, हवासे खमसा को आप ले लें, तो उसमें सिर्फ लिसनिंग कर रहा है, लेकिन जब आप लिख रहे होते हैं तो वो देख भी रहा होता है, वॉचिंग, वॉच कर रहा है, देख रहा है, और देखने के साथ साथ रीडिंग भी कर रहा है, देखने के साथ साथ रीडिंग भी। तो गोया कि आपने कई गुना ज्यादा लर्निंग को बढ़ा दिया, सिर्फ लिसनिंग पर आपने इक्तफा नहीं किया बल्कि वॉचिंग को और रीडिंग को वो भी इसमें शामिल कर दिया। इंसान पढ़ता है, पढ़ने के दौरान वो खुद जुबान से दोहराता भी है, देख भी रहा है, तो नक्श भी बैठ जाते हैं जहन में, दोहराने से एक दफा दोहराई भी हो जाती है और लिसनिंग से वो सुन भी लेता है। तो गोया के जो आप पढ़ा रहे हैं तो पढ़ाने के जो इजाफी टूल्स आपने इस्तेमाल किए तो मुखातबीन की जो लर्निंग है, जो सीखना है, वो मजीद बढ़ गया, ज्यादा हो गया और वो ज्यादा इंगेज हो गए। तो आप व्हाइट बोर्ड का इस्तेमाल करें और देखें कोई भी टॉपिक है, कोई भी मौजू है, तो व्हाइट बोर्ड का इस्तेमाल बिल्कुल ममनू नहीं है, मकसूद सिखाना है, मकसूद सिखाना है। हाँ अगर आपने कोई पब्लिक
स्पीच देनी है और अवामी तकरीर करनी है और मजमा बहुत ज्यादा है, तो वहां पर वाइट बोर्ड सभी को नजर नहीं आता, वाइट बोर्ड का इस्तेमाल उतना इफेक्टिव नहीं रहता, वो एक अलग बात है। अगर मजमा कम हो, लोग कम हों और वाइट बोर्ड आसानी से वो देख सक रहे हों, तो अवामी तकरीर है, आपका दरसे कुरान है, आपकी दरसे हदीस है, मस्जिद में दर्स दे रहे हैं, मस्जिद में आवाज कर रहे हैं, आप वाइट बोर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ, जुम्मा की जो तकरीर है उसमें लोगों का आना जाना होता है, कुछ लोग आ रहे हैं, कुछ अभी आ रहे हैं, कुछ 15 मिनट बाद आ रहे हैं, कोई 10 मिनट बाद आ रहा है, वहां पर जो वाइट बोर्ड का इस्तेमाल वो उतना कारगर रहता नहीं है, क्योंकि वो क्लासरूम का माहौल नहीं। क्लासरूम का माहौल जहां पर बन जाए तो वहां पर वाइट बोर्ड का इस्तेमाल जरूरी हो जाता है, वाइट बोर्ड का इस्तेमाल जरूर करें। और वाइट बोर्ड के अलावा क्लिप बोर्ड भी होता है, तो क्लिप बोर्ड ये जो मैं आपको तीसरे नंबर पर तस्वीर नजर आ रही है उसको मैं नुमाया भी कर देता हूँ, ये वाली तस्वीर, ये क्लिप बोर्ड का एक सैंपल है। क्लिप बोर्ड इस तरह का होता है कि वाइट बोर्ड ही को आप ले लें, वाइट बोर्ड पर आप जो चार्ट होते हैं स्फेयर चार्ट को क्लिप लगाकर आप वहां पर चस्पा कर लेते हैं। और इसके दो तरीके होते हैं क्लिप बोर्ड के इस्तेमाल के। एक तरीका ये होता है कि वाइट बोर्ड की तरह ही इस्तेमाल करते हैं, आप क्लिप बोर्ड पर लिखते हैं, लिखने के बाद एक चार्ट पर आपने लिख लिया और उसका सफा पलट दिया, दूसरे चार्ट पर लिखा सफा पलट दिया, तीसरे चार्ट पर लिखा, लोगों को समझाया, डिस्कशन हुई, सफा पलट दिया। खुलासा ये हुआ कि जो कुछ भी आपने समझाया है लोगों को वो यहाँ चार्ट पर मौजूद है, व्हाइट बोर्ड की तरह मिट नहीं जाता, खत्म नहीं हो जाता, रिमूव नहीं कर देती आप, मौजूद है। अगर आपने लिंक करना है पिछली बात के साथ, आपने गुज़श्ता गुफ्तगू को दोहराना है या किसी गुज़श्ता गुफ्तगू का हवाला देना है, आप चार्ट पे जाते हैं, उस चार्ट को खोलते हैं, खोलकर लोगों को दिखाते हैं और उस पर क्रॉस भी कर सकते हैं, आप व्हाइट बोर्ड मार्कर के साथ वहां पर लिख भी सकते हैं। अब मेरे साथ ये समझा पा रहा हूं बात, आगे बढ़ते हैं। दूसरा जो तरीका है क्लिप बोर्ड के इस्तेमाल का, क्लिप बोर्ड के इस्तेमाल का दूसरा तरीका ये है कि आप घर से ही लिख कर लाते हैं, वहां पर चार्ट में पूरी प्रेजेंटेशन आपकी मौजूद होती है, जो जो बातें आपने डिस्कस करनी होती है, और यहाँ पर आकर आप व्हाइट बोर्ड का इस्तेमाल करते हैं और यहाँ पर फिर लिख रहे होते हैं, डिस्कस कर रहे होते हैं, आप उसको मौजूए गुफ्तगू बनाते हैं और फिर उन्हें समझाते हैं, वहां पर मार्कर के साथ कुछ इजाफी कलिमात लिख दिए, कहीं अंडरलाइन कर दिया, कहीं गोल दायरा लगा दिया, इस तरह लोगों को समझा रहे होते हैं। ये दोनों तरीके क्लिप बोर्ड के दो तरीके हो गए। मैं अपनी बात को समझा पा रहा हूँ, ये चैट बॉक्स मौजूद है और चैट बॉक्स में जरूर आप तहरीर बताएं। इसकी मिसाल जी बिल्कुल ठीक है जी, ठीक है। तो ये क्लिप बोर्ड और व्हाइट बोर्ड का दो इस्तेमाल हो गए। और ये बात याद रखें कि दरसे कुरान में भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, दरसे हदीस में भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों को इस्तेमाल कर सकते हैं। क्लिप बोर्ड के दो तरीके हैं, क्लिप बोर्ड के दो तरीके हैं। एक है कि आप घर से ही लिखकर लाते हैं तमाम चार्ट्स पर, और क्लिप बोर्ड जो होता है वो व्हाइट बोर्ड की ही सूरत होती है और उसमें क्लिप लगाकर आप चार्ट लगा लेते हैं और फिर उनको फोल्ड करते चले जाते हैं, जिसको मुकम्मल कर लिया उसको फोल्ड कर लिया। एक होता है कि आप दरसगाह में जो बात समझा रहे होते हैं वही तहरीर कर रहे होते हैं। दूसरा तरीका ये होता है कि आप घर से पूरी प्रेजेंटेशन बनाकर यानी चार्ट्स पर लिख कर ले आते हैं और यहाँ आकर लोगों को समझाते हैं। और ये बात याद रखिए कि जब लोगों को आप समझा रहे होते हैं या तो फिर आप छड़ी का इस्तेमाल करते हैं कि छड़ी को नॉमिनेट करने के लिए, दिखाने के लिए, या फिर आप मार्कर का इस्तेमाल करते हैं, कहीं की चीजों को अंडरलाइन कर रहे होते हैं और कहीं चीजों को सर्कल कर रहे होते हैं और कहीं चीजों की आप मजीद तौसी कर रहे होते हैं। वहां पर व्हाइट बोर्ड में एक एक बात जो एक पॉइंट लिखा होता है, पॉइंट पर फर्दर आप लिख रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर लिखना कैसा, जैसे ये मैं आपको बता देता हूँ, मिसाल के तौर पर ये है, ये क्लिप बोर्ड है, तो मैं क्लिप बोर्ड घर से लिख के ले आया हूं, तो यहां पर मैं लिखता हूं कि क्लिप बोर्ड के इस्तेमाल के दो तरीके। अब जब मैंने इसको लिखा है
कि क्लिप बोर्ड के इस्तेमाल के दो तरीके, एक है कि मैंने जुबानी बताया आपको और दूसरा है ये लिख कर दिखाया, दोनों में फर्क है। लिखा हुआ याद रहेगा, ज्यादा फोकस हो गए हैं, और जुबानी बताया तो बसा औकात तवज्जो इधर उधर बढ़ जाती है और चीजें इधर उधर हो जाती हैं और बंदा भूल जाता है। तो जब ये लिख दिया तो इंसान के जो सीखने की कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है, सीखने की जो स्पीड है वो भी बढ़ जाती है और इंसान ज्यादा सीख पाता है। ठीक हो गया। ये क्लिप बोर्ड के इस्तेमाल के दो तरीके, हम व्हाइट बोर्ड को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्लिप बोर्ड को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। व्हाइट बोर्ड का इस्तेमाल भी इसी तरह हो सकता है। याद रखें कि जो तनव्वो होता है ना लर्निंग में, सीखने में तनव्वो, तनव्वो से मुराद ये है कि आप कुछ जिद्दत लेकर आते हैं, कुछ नयापन लेकर आते हैं। यकसानियत नहीं होती कि हर दफा आए एक ही अंदाज से पढ़ रहे, एक ही अंदाज से सीख रहे, तो आज कुछ नया सीखेंगे। जिस तरह जुबान से बोला जाता है तो अमलन भी बसावकत दिखाया जाता है। व्हाइट बोर्ड पहले ही से, मिसाल के तौर पर आप आए दरसगाह में और व्हाइट बोर्ड पर पहले ही से मौजूद है सबक के बारे में कुछ चीजें, सबक के बारे में एक छोटा सा नक्शा मौजूद है, उस नक्शे को आप दिखा सकते हैं। अगर पहले से ही लिखा होगा और क्लास अभी शुरू नहीं हुई, मिसाल के तौर पर ये हम लिखा हुआ आ गया, आप दरसगाह में आपके तलबा आए और उन्हें ये लिखा हुआ मिला सूरह कहफ की अहमियत, तो जब लोग इसको देखेंगे तो दरसगाह में जब तशरीफ लाए हैं लोग, पहले देखें कि पहले जब लोग आए हैं तो आकर दरसगाह में बैठे हैं और फिर होता यह है कि जिन जिन सरगर्मियों से या जिस जिस एक्टिविटी से वो गुजरे हूँ रास्ते में या फिर करके आ रहे हूँ तो उसी को वो डिस्कस करना शुरू हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पर जब आए हैं और आपने वहां व्हाइट बोर्ड पर लिख रखा है सूरह कहफ की अहमियत, आते ही नजर पड़ेगी सूरह कहफ की अहमियत और उन्हें पता ना हो कि इस टाइटल को हमने आज पढ़ना है, तो बिल्कुल नया होगा तो उसके बारे में जहन चलना शुरू हो जाएगा, लोग डिस्कशन भी करना शुरू हो सकते हैं, लोग जहन में सोचना भी शुरू हो सकते हैं कि सूरह कहफ की अहमियत क्या है, क्या बताया जाएगा हमें। और कभी यह है कि व्हाइट बोर्ड बिल्कुल सिंपल मिले और आप व्हाइट बोर्ड पर जो दरसगाह में आपने पढ़ाना है उसी दौरान आगाज करें, ये दोनों सूरतें हो सकती हैं। और व्हाइट बोर्ड का इस्तेमाल जो इफेक्टिव इस्तेमाल है उसको आप फर्दर भी देख सकते हैं, और भी बहुत सारी ऐसे पहलू हैं जहां पर हम व्हाइट बोर्ड का मुअस्सर इस्तेमाल कर सकते हैं। व्हाइट बोर्ड और क्लिप बोर्ड दो चीजों का हमने अभी पढ़ा, और उसके बाद इसके अलावा भी कुछ टूल्स हैं जिन्हें हम इस्तेमाल कर सकते हैं अपने सबक को मुअस्सर बनाने के लिए और अपनी बात के इबलाग को में तासीर लाने के लिए। आप एमएस वर्ड का यूज कर सकते हैं, आप वर्ड पर चीजें को लिख सकते हैं। आपने ऑनलाइन पढ़ाना है तो वर्ड का इस्तेमाल, आपने ऑन साइट पढ़ाना है लोग सामने मौजूद है वहां पर भी प्रोजेक्टर अगर लगा हुआ है और आप स्क्रीन को दिखा रहे हैं, वर्ड का इस्तेमाल करके भी पढ़ा सकते हैं। तो एमएस वर्ड भी बड़ा जबरदस्त टूल है किसी भी वो बात को समझाने के लिए, आप एमएस वर्ड को भरपूर इस्तेमाल कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपके साथ शेयर करता हूँ स्क्रीन दोबारा कि हम वर्ड का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने साथ साथ जो है चैट बॉक्स को बहाल रखना है, और सॉरी ये आ गया दोबारा उसी को, कुछ बातें जो हम पढ़ रहे होते हैं वहां पर आप साथ साथ तहरीर कर सकते हैं। अच्छा ये आ गया जी। मिसाल के तौर पर ये एमएस वर्ड आपको नजर आ रहा होगा, तो ये एमएस वर्ड है और एमएस वर्ड को हम इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले तो ये है कि मल्टी मीडिया का इस्तेमाल, तो हमें ये चाहिए कि जितने भी मॉडर्न या जदीद टूल्स हैं उनको अपनी लेक्चर्स के लिए, अपने प्रेजेंटेशंस के लिए, अपनी बात को समझाने के लिए मल्टी मीडिया का इस्तेमाल करें। अब यह है कि अगर शिकवा है कि प्रोजेक्टर नहीं है तो एलईडी, जो आज एलईडी टीवी हैं उनको इस्तेमाल कर सकते हैं, केबल के साथ भी कनेक्ट हो जाता है और केबल के बगैर भी लैपटॉप कनेक्ट हो जाता है, ब्लूटूथ से भी हो जाता है, और वैसे भी डिवाइसेस एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो जाती हैं जो नियर बाई होती हैं, करीब पड़ी हुई होती है। ठीक है,
और तो इस तरह आप कनेक्ट कर सकते हैं। जो आम एलसीडी है ये सस्ती सी आ जाती है, आप कह लें कि 2,000-3,000 की भी एलसीडीज आ जाती हैं, उनका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अगर आपने प्रेजेंटेशन बनानी है, वर्ड का इस्तेमाल करना है, तो प्रोजेक्टर ना मिला तो ये कर लें, प्रोजेक्टर भी आजकल बहुत सस्ते आए हुए हैं। बहरहाल आप जब आपने काम करना ही है तो कोशिश करें कि आपके पास टूल्स हों, और जो टूल्स आप ले सकते हों, जो आपसे मुयस्सर आ सके, वो जरूर आप इस्तेमाल करें। तो ये जिस तरह मल्टीमीडिया मैंने आप लिखा, और मल्टीमीडिया के हवाले से अब ये है कि फॉन्ट साइज बड़ा है, सबको नजर आ रहा है, इस फॉन्ट साइज को हम छोटा भी कर सकते हैं। इसके साइज को छोटा कर लिया, अब मल्टीमीडिया में प्रोजेक्टर आ जाएगा, ठीक है, एलसीडी आ सकता है, एलईडी आ जाएगा। ये मल्टीमीडिया में इन चीजों का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप जो भी लिखेंगे, जो भी कंप्यूटर पर एक्टिविटी होगी, या प्रेजेंटेशन तैयार करके लाएंगे, आप लोगों को दिखा सकते हैं। और इसके साथ साथ लोग इंगेज ज्यादा हो जाते हैं, लोगों को मुतवज्जे किया जाए। एंड्रॉयड मोबाइल के जरिए तो बिल्कुल, एंड्रॉयड मोबाइल के जरिए क्यों नहीं इस्तेमाल कर सकते, बहुत कुछ इस्तेमाल कर सकते हैं। आजकल तो ये जो टूल्स हैं ये बेशुमार आए हैं। अब आप ऑनलाइन क्लास ले रहे हैं या ऑन साइट क्लास ले रहे हैं, ये देख लें। अगर ऑनलाइन क्लास ले रहे हैं तो एंड्रॉइड का भरपूर इस्तेमाल कर सकते हैं। एमएस वर्ड भी यहाँ चल जाता है, एमएस वर्ड भी यहाँ इस्तेमाल किया जा सकता है, पावर पॉइंट भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जूम भी इस्तेमाल किया जा सकता है, और कुछ और भी प्रेजेंटेशन के प्रेजेंटर्स हैं। चूंकि अक्सर लोग मुब्तदी हैं, इसलिए इब्तदा में यही टूल्स जो सादा सादा से हैं वही बेहतर है, वरना तो और भी बहुत सारे टूल्स मौजूद है जिनके जरिए हम प्रेजेंटेशंस को प्रेजेंट कर सकते हैं। अगर आप ऑन साइट हैं तो ऑन साइट में भी जो एलईडी टीवी होता है, तो एलईडी टीवी के साथ स्क्रीन शेयरिंग हो जाती है, मोबाइल की, एंड्रॉयड मोबाइल की स्क्रीन शेयर हो जाती है, आपकी स्क्रीन एलईडी टीवी पर चले जाएगी, और फिर आपने जो प्रेजेंटेशन बनाई है तो प्रेजेंटेशन को अपने मोबाइल के साथ वहां पर शो कर सकते हैं। वहां आप अपने मोबाइल पर लिखकर भी लोगों को दिखा सकते हैं, बिल्कुल किया जा सकता है। तो ये एमएस वर्ड का इस्तेमाल है, और इसी तरह एमएस वर्ड का इस्तेमाल ऐसे भी किया जा सकता है, मिसाल के तौर पर चैट बॉक्स में, जिस तरह आपसे मैं पूछता हूँ कि मुख्तलिफ सवालात किए जाते हैं। मिसाल के तौर पर हम सवाल करते हैं कि भाई आप ये बताइए कि इबलाग का, कम्युनिकेशन का, प्रेजेंटेशन के कौन कौन से टूल्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं, करते हैं। चैट बॉक्स मौजूद है, चैट बॉक्स में आप तहरीर करते जाए, जरा जल्दी कीजिएगा। जो जो भी टूल है, एक है कि आप कोई टूल इस्तेमाल नहीं करते, आप कहेंगे कि हम जुबानी बस पढ़ाते ही है, और या फिर यह है कि व्हाइट बोर्ड का इस्तेमाल हो सकता है, क्लिप बोर्ड का इस्तेमाल हो सकता है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशंस का इस्तेमाल हो सकता है, एमएस वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं आप। डिजिटल व्हाइट बोर्ड्स आए हुए हैं, उनका इस्तेमाल किया जाए। जो जो भी आप इस्तेमाल करते हैं, अगर इबलाग के कुछ टूल्स आप इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी क्लासेस के लिए, अपने लेक्चर्स के लिए, अपनी वर्कशॉप्स के लिए, वो जरूर यहां पर लिखें, जुबानी, एमएस वर्ड, व्हाइट बोर्ड नाजरा के लिए, ठीक है। अब ये देखें कि आपने दौराने क्लास ऑनलाइन या ऑन साइट लोगों से सवालात किए, लोग जो जवाब दे रहे हैं आप उन्हें पावर ये वर्ड पर लिखते चले जाएं। जब वर्ड पर लिखते चले जाएंगे तो लोगों के मुख्तलिफ जवाबात जो आ रहे हैं वो एक जगह जमा होते जा रहे हैं। आमतौर पर ये होता है कि जो ऑडियंस आपकी मुखातब है, जब आप उनसे सवाल करते हैं, हर बंदे का फोकस हो जाता है जवाब देने पर, अपने जवाब देने पर, वो बाज़ औक़ात थिंकिंग कर रहा होता है, सोच रहा होता है। जो लोग जवाब दे रहे होते हैं उन पर इतनी तवज्जो नहीं मबजूल कर पाता, फोकस नहीं कर पाता। तो एक जगह पर 20 अफराद मौजूद हैं और 20 अफराद मुख्तलिफ टूल्स बताते हैं, तो आप उन टूल्स का मजमुआ चाहते हैं, तो एक जगह जमा करना, तो ये एमएस वर्ड आप इस्तेमाल करें, और एमएस वर्ड पर वो चीजों को आप लिखते चले जाएं। जी, आप में से और कोई इस्तेमाल नहीं करता इब्लाग के टूल्स को? गूगल का अपना भी वो है, गूगल डॉक्स कहते हैं उसको, मोबाइल के लिए गूगल एमएस यानी गूगल डॉक, ठीक है, आप उसको इस्तेमाल करते हैं, स्क्रीन शेयरिंग कर लेते हैं, ठीक है।
स्क्रीन शेयरिंग कर लेते हैं, यानी स्क्रीन पर पीडीएफ या इस तरह की कोई और मटेरियल होता है, उनको स्क्रीन शेयरिंग के जरिए आप फिर वो जो स्क्रीन शेयर की होती है तो उसको आप हाईलाइट भी करते होंगे, अंडरलाइन भी करते होंगे, और ये माउस का जो इस्तेमाल है तो उसका भी इस्तेमाल कर रहे होंगे। ठीक है, तो इस तरह जिस तरह मैंने अभी लिखा है यहाँ पर, तो देखें ये जो कमेंट बॉक्स में मुख्तलिफ लोगों ने कुछ बातें जिक्र की हैं, अब वो बातें तो जिक्र की गई हैं, अब उन बातों को दोहरा दिया जाए। एक तो ये है कि चैट चल रही है तो एक जगह पर फोकस नहीं हो पाता, बात गुजर जाती है, एक दफा पढ़ भी लेता है बंदा, बाद में भूल भी सकता है या भूल जाता है, जब लिखा हुआ सामने आएगा तो याद रह जाती है बात, जहन नशीन हो जाती है। उम्मीद है कि ये एमएस वर्ड के इस्तेमाल को मैं समझा पाया हूँ। इसके अलावा एमएस वर्ड का इस्तेमाल आप जहां आप ये इस तरह यानी दौराने क्लास आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आप घर से भी लिखकर चीजों को ला सकते हैं, यहाँ फिर उन चीजों को अंडरलाइन कर सकते हैं, हाईलाइट कर सकते हैं। व्हाइट बोर्ड, क्लिप बोर्ड, मोबाइल जूम, यानी आपका ये कहना है कि जो जूम एप्लीकेशन जो है वो जो वाइट डिजिटल वाइट बोर्ड का जो सहूलत देती है आप उनका इस्तेमाल कर रही है, मुझे जरूर बताइएगा कि अगर आप वाकई इस्तेमाल कर रही हैं तो। जूम वाइट बोर्ड, जूम का भी एक वाइट बोर्ड है, डिजिटल वाइट बोर्ड है, इंशाल्लाह आज की क्लास में हम उसका एक डेमो सो लेंगे। ये जो स्किल्स है ये सिखाना मेरा मकसूद नहीं है, मुतारफ करवाना मकसूद है, और इसको हम इबलाग के लिए कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जिस तरह ये मैंने लिखा कुछ, अब ये है कि लिखी हुई पहले से आप तहरीर ले आते हैं, और जब यहाँ पर आते हैं तो आप इस तरह हाईलाइट करके भी लोगों को मुतवज्जे कर सकते हैं, उसको साइज फॉन्ट साइज को बड़ा करके भी कर सकते हैं और फॉन्ट साइज को छोटा करके भी कर सकते हैं। तो इस तरह आप इनको मुख्तलिफ कलर्स में भी चीजों को आप लिख सकते हैं, मिसाल के तौर पर ये है तो अब इसका कलर चेंज हो सकता है, तो जब मुख्तलिफ कलर्स में चीजें आ रही होंगी तो वो भी जहन नशी होना और जहन में बैठना अच्छा है। और ये भी टूल आप एक अच्छा टूल है, पावर पॉइंट की बनिस्बत जो वर्ड होता है, वर्ड में टेक्स्ट ज्यादा आ जाते हैं, चीजें ज्यादा आ जाती हैं, और यहाँ पर भी वही तमाम तकरीबन ऑप्शंस मौजूद होते हैं, आप इनकी शेप्स दे सकते, शेप्स बना सकते हैं वगैरह वगैरह, और शेप्स में चीजों को लिख सकते हैं, शेप्स के कलर चेंज हो सकते हैं, तो आप इनका भरपूर इस्तेमाल कर सकते हैं अगर करना चाहें। जूम का व्हाइट बोर्ड और स्क्रीन शेयरिंग, गुड गुड, बहुत खूब, अगर आप लोग इस्तेमाल कर रहे हैं तो हम अर्ज ये कर रहे थे कि एक तो हम एमएस वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह पावर पॉइंट का इस्तेमाल है, आप पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन आप बनाएं और प्रेजेंटेशन को फिर प्रेजेंट करें, प्रेजेंट करने के जो जराए हैं वो भी मैं आपके सामने जिक्र कर दिया कि आप कैसे उन जराए का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा माइंड मैपिंग होती है, माइंड मैप, माइंड मैप्स का इस्तेमाल, जब भी आप कोई लेक्चर्स दे रहे हैं या कोई शॉर्ट कोर्स करवा रहे हैं, कोई दर्स दे रहे हैं, तो वहां पर इबलाग को मौसर बनाने के लिए आप माइंड मैप्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गुड गुड, जबरदस्त, माशाल्लाह माशाल्लाह, स्लाइड्स बनाते हैं, एमएस वर्ड पर होमवर्क करते हैं, और इसको आप पढ़ाने के लिए भी इन चीजों को इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बताइए कि माइंड मैप, माइंड मैप सुना हुआ है आप लोगों ने? माइंड मैप, जी माइंड मैप इस्तेमाल भी किए हैं, इस्तेमाल, इससे जल्दी याद हो जाता है, गुड जबरदस्त। माइंड मैप की जो टेक्निक है, माइंड मैप को आप इस्तेमाल कर सकते हैं चीजों को याद करवाने के लिए भी लोगों को, और लोगों को समझाने के लिए आप माइंड मैप का भरपूर इस्तेमाल कर सकते हैं। और माइंड मैप तो जाहिर है कि आप लोगों ने पहले से चेक कर रखा हुआ है, तो इसका एक नमूना आपके सामने मैं दिखा देता हूं, और बाकी यह है कि आप लोग को जाहिर है कि कुछ लोगों ने बताया है कि वो माइंड मैप इस्तेमाल कर रहे हैं, ये तो जबरदस्त बात है।
माइंड मैप को हम अपनी स्टडी के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं और माइंड मैप को हम लोगों को समझाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जी खुलासा काम फ्लो चार्ट्स। हाँ फ्लो चार्ट्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। जबरदस्त माशाल्लाह बहुत खूब फ्लो चार्ट्स का इस्तेमाल किया। और कौन कौन से टूल्स आप इस्तेमाल करते हैं? बल्कि पहले तो मैं वो माइंड मैप दिखाने लगा था, अब हम वर्ड पे जाते हैं। और ये जो फ्लो चार्ट्स हो सकते हैं, माइंड मैप्स हो सकते हैं, पावर पॉइंट्स हो सकते हैं, इन्हें हम तहरीर करते हैं। ठीक है जी, इबलाग के जो जराए हैं, जी इबलाग के जो जराए हैं वो आगाह कीजिए, मुझे बताइए कि कौन कौन से इबलाग के जराए हैं जो आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं करते हैं। ये एक जबरदस्त स्टॉप शेयरिंग, ये क्या सीन आ रहा है? जी माइंड मैप इस्तेमाल करते हैं आप? चैट बॉक्स में तहरीर करते चले जाएं। फ्लो चार्ट बने हुए तो जरूर शेयर करें। माइंड मैप ठीक है। फ्लो चार्ट ठीक है। पावर पॉइंट स्लाइड्स, यानी पावर पॉइंट तो एक प्रेजेंटर भी है और स्लाइड्स बनाने का एक टूल भी है, वरना तो गूगल स्लाइड्स को भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ और भी प्रेजेंटर्स हैं जिनको इस्तेमाल कर सकते हैं। जी ये माइंड मैप हो गया, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ये माइंड मैप है। तो फ्लो चार्ट है तो फ्लो चार्ट को शेयर करें इसको, ये माइंड मैप है और माइंड मैप को आप बंद कर दें। फ्लो चार्ट है तो उसको शेयर करें। चलें जी, ये मुख्तलिफ टूल्स हैं जिसमें स्लाइड्स हो सकती है, एमएस वर्ड है, ये माइंड मैप है, फ्लो चार्ट्स है, इन सब चीजों को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है जी, ठीक है ठीक है। ये सारे टूल्स हैं और ये जो माइंड मैप है, माइंड मैप टेक्निक जो है वो बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही शानदार है। आप उस माइंड मैप की टेक्निक को इस्तेमाल करके अपनी ऑडियंस को, अपने लोगों को ज्यादा इंगेज भी कर सकते हैं और उन्हें ज्यादा आसानी के साथ चीजों को समझा भी सकते हैं। माइंड मैप आपके सामने अभी स्क्रीन पर नजर भी आ रहा था और एक माइंड मैप मैं आपको दिखा देता हूँ जिससे बात ज्यादा वाजे हो जाती है। अभी आ जाता है आपके सामने। जी ये आ गया। मिसाल के तौर पर यह सूरह अहजाब का माइंड मैप बना हुआ है। आप इसको ये देखिए, सूरह अहजाब में आप लोगों को बता सकते हैं कि भाई 6 बातें, पहली बात यह है, दूसरी ये है, तीसरी ये है,
चौथी ये है, पांचवी ये है, छठी ये है। और इसके अलावा जो पहली बात है यानी अल्लाह के फैसलों पर मुकम्मल रजामंदी का इजहार, और इसमें तीन फर्दर बातें हैं उनका जिक्र कर सकते हैं। और इसी तरह ये है, चार बातें इसमें हैं। और इसी तरह जो तीसरा पॉइंट है उसमें भी चार बातें हैं। गोया के सूरह अहज़ाब छह मौजूआत पर मुश्तमल हैं और हर मौजू के अपने अलग अलग उनवानात हैं, जिनमें से पहले मौजू के तीन उनवानात हुए और तीन बातें ये हैं। और इसके बाद दूसरा जो उनवान है उसमें चार बातें हैं, और जो तीसरा उनवान है या तीसरा मौजू है उसमें भी चार बातें हैं। ठीक हो गया। और इसके अलावा जो चौथा उनवान है उसमें फर्दर तीन बातें हैं, और जो पांचवा उनवान है उसमें पांच बातें मौजूद हैं, यानी पांच जैली उसके उनवानात हैं। और उसके बाद आखिरी जो उनवान है खुदाई अमानत और उसकी पासदारी, उसमें उसके जैली उनवानात तीन हैं। अब सूरह अहज़ाब छः मरकजी मौजूआत पर मुश्तमल है, हर मौजू जैली उनवानात पर मुश्तमल है, पहले के तीन पॉइंट, दूसरे के चार, फिर तीन, फिर चार, फिर तीन है, फिर पांच है, और फिर तीन है। इसके मेरा ख्याल हाँ तीन ही थे। अब ये देखिए, तीन और आठ ग्यारह हो गए, ग्यारह और तीन चौदह हो गए, चौदह और पांच उन्नीस हो गए, और उन्नीस और तीन ये बाईस हो गए। तो छह मरकजी उनवानात और बाईस जैली उनवानात, अगर इनमें से इन्हें कह दिया जाए कि भाई बाईस उनवानात हैं और बाईस उनवानात को याद करना मुश्किल हो जाएगा, जब उन्हें बाईस उनवानात को छह पार्ट्स में तकसीम कर दिया और हर पार्ट के अलग अलग उनवानात बना दिए कि पहला पार्ट है उसमें तीन बातें, दूसरा पार्ट उसमें चार बातें, तीसरा पार्ट उसमें चार बातें, पांचवा पार्ट उसमें तीन बातें और छठा पार्ट उसमें तीन बातें, तो ये याद करना बॉक्स बनाकर, हिस्से बनाकर, ब्लॉक्स बनाकर बहुत आसान और इजी हो जाता है। ना सिर्फ आसान हो जाता है बल्कि यूं होता है कि जब एक चीज बिल्कुल एक मुट्ठी में आ गई, एक पेज पर आ गई, एक सफ़े पर आ गई और आपके सामने यहाँ पर नुमाया हो रही है, तो आप के लिए भी उसका दोहराना, उसका खुलासा बयान करना, उसका एक ओवरव्यू और खाका देना और इसके साथ साथ लोगों को याद करवाना, वो आसान हो जाता है। आप इजीली लोगों को याद करवा देते हैं। तो ये एक माइंड मैप का आप कह लें कि वो फायदा है। और माइंड मैप बड़ी ही जबरदस्त टेक्निक है, आप इसको दौरान दर्स भी बना सकते हैं और जब पढ़ा रहे हों उस दौरान भी आप लोगों को ये बातें सारी बता सकते हैं और सिखा सकते हैं। तो माइंड मैप का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है, आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन जिस तरह हम अभी प्रेजेंटेशन ये आपके सामने खुली हुई है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह जूम के वाइट बोर्ड्स हैं, जूम के वाइट बोर्ड्स को इस्तेमाल किया जा सकता है। प्रेजेंटेशन के प्रेजेंटर्स बहुत सारे मौजूद हैं, और भी सॉफ्टवेयर हैं। जब आप ये बेसिक चीज़ें, बुनियादी चीज़ें सीख लें तो उसके बाद आप उन पर भी जा सकते हैं। उसमें भी कुछ वो क्या से कहते हैं, ऐसे सॉफ्टवेयर मौजूद हैं जिन्हें आप, जिस तरह गूगल स्लाइड्स हैं, गूगल स्लाइड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। गूगल स्लाइड्स के अलावा की नोट का इस्तेमाल कर सकते हैं और प्रेसी का इस्तेमाल कर सकते हैं, वगैरह वगैरह। ये भी प्रेजेंटर्स हैं जिनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर यह है कि एनिमेशंस का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, जो ये मल्टीमीडिया है, जिस तरह ये पावर पॉइंट है, पावर पॉइंट पर एनिमेशंस को आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ट्रांजिशंस को इस्तेमाल कर सकते हैं। जाहिर है कि ये जो आज का हमारा सबक है, आज की जो हमारी नशिस्त है, इसमें ये टूल्स सिखाना मकसूद नहीं, इन टूल्स का इंट्रोडक्शन और तारफ करवाना मकसूद है। सीखेंगे आप खुद, इस्तेमाल आपने खुद करना है, तो वो इस्तेमाल आप किसी से भी सीख कर कर सकते हैं। और आपके इल्म में ये बात आ चुकी है कि हम इन चीज़ों को इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो जूम एप्लीकेशन है, जूम एप्लीकेशन में ही डिजिटल वाइट बोर्ड होता है, जिस तरह एमएस वर्ड पर मैंने लिखकर चीज़ों को दिखाया, इसी तरह उस वाइट बोर्ड को आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लिखकर लोगों को दिखा सकते हैं चीज़ें। उम्मीद है कि यहाँ तक मैं बात को समझा पाया हूँ कि इबलाग के लिए जो मुअस्सर इबलाग है, जितने भी इबलाग के टूल्स हैं, उन टूल्स का इस्तेमाल आप ज़रूर करें। टूल्स का इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जो बात है वो ज्यादा बेहतर और ज्यादा मौसर अंदाज से लोगों तक पहुंचेगी।
फिर उसके बाद बारी आ जाती है कि आप का जो मुखातब है, मुखातब है, मुखातब की सबक में शमूलियत, जो आप पढ़ा रहे हैं, पढ़ाने के लिए जो आपका तलबा व तालिबात हैं वो आपके साथ इंगेज रहे, आपके साथ अटैच रहे, उन्हें इंगेज कैसे करना है, ऑनलाइन इंगेज कैसे करना है, और इसी तरह ऑन साइट कैसे आपने उनको इंगेज करना है, ये एक अहम चीज है। इसके लिए आप ये भी कर सकते हैं कि सबसे अहम मसला ये होता है कि जब लोग आपकी क्लास में तशरीफ लाते हैं तो वो उनका जो रबत और लिंक होता है वो उनकी क्लास में आने से पहले की एक्टिविटीज के साथ होता है। पहला टास्क आपका उनका अनलिंक करना होता है, उनका लिंक तोड़ना होता है, उनका ताल्लुक तोड़ना होता है और क्लासरूम के माहौल में लाना होता है। माहौल में लाने के लिए आप इब्तदाअन कोई ऐसी बात भी कर सकती हैं जो बहुत ज्यादा इंगेजिंग हो, बहुत ज्यादा लोगों के लिए पुरकशिश हो, बिल्कुल अनोखी बात भी कर सकते हैं, लोगों से सवाल कर सकते हैं, और आप एक सवालिया पेपर या पर्चा आपने तैयार किया हो वो लोगों में तकसीम कर सकते हैं, और जब तकसीम कर देंगे तो लोग उसको फिल करेंगे, पुर करेंगे, तो लोग जहनी तौर पर आपकी दरसगाह में आ जाएंगे। सवाल करके, सवालिया पर्चा तकसीम करके, एक बड़ी जबरदस्त या दिलचस्प कोई स्टोरी सुनाकर, या फिर यह है कि उनसे कोई फिजिकल एक्टिविटी करवाकर आप लोगों को अनलिंक कर सकते हैं, लोगों का ताल्लुक और रबत उस चीज से तोड़ सकते हैं जो क्लास से पहले वो जहां पर उनकी सोचें चल रही थी, ताकि वो क्लासरूम के माहौल में आ जाए। ये जरूरी होता है ताकि आपकी बात को वो आगाज ही से समझना शुरू हो जाए। ठीक हो गया। फिर होता यह है कि आपने देखना यह है कि जब लोग आपकी दरसगाह में, आपकी क्लास में आए हैं, वो किस जहनी और जिस्मानी कैफियत में आए हैं। वो वक्त आराम का तो नहीं, वो वक्त सोने का तो नहीं, वो सुस्ती का शिकार तो नहीं, वो थके हुए तो नहीं आए, वो किस स्टेट ऑफ माइंड और किस जिस्मानी कैफियत में आपके पास दरसगाह में आते हैं, इसको जरूर जज करना आपके लिए जरूरी है, ताकि आप उनसे उस अंदाज से बात कर सकें कि ये फ्रेश माइंड से आए हैं या थके हुए आए। अगर सुस्त हो रहे हैं, उनकी तवज्जो बट रही है और जिस्मानी और जहनी तौर पर इतने चाको चौबंद नहीं है, तो आपकी जिम्मेदारी बढ़ जाती है उनको मुतवज्जे करना, उनको जगाए रखना, अलर्ट रखना, तो ये आपकी जिम्मेदारी बढ़ जाती है, आपने ये काम भी करना होता है। तो उसके लिए मुख्तलिफ टूल्स इस्तेमाल कर सकते हैं आप। फिजिकल एक्टिविटी करवा दी, उनकी जगह तब्दील करवा दी। इसमें ऐसा भी होता है कि अगर कोई इंसान थोड़ा सुस्ती का मुजाहरा कर रहा है, या उसको नींद आ रही है, या तवज्जो नहीं दे रहा, या आप देखते हैं कि ये कहीं और सोच रहा है, तो आप नाम पूछ सकते हैं, आप उनका नाम ले सकते हैं, आप मुख्तलिफ जो शुरका हैं, मिसाल के तौर पर शुरका जो मौजूद हैं आपके पास क्लास में, मिसाल के तौर पर सारा खान साहिबा जो है, उमामा साहिबा है, अफशा है, इसी तरह ये बिल्कीस साहिबा है, ये दिरासात के नाम से किसी ने लिखा हुआ है, नुसरत अब्दुल्ला साहिब हैं। तो अगर हम अब्दुल्ला साहिब यूं करें कि मुखातब करें किसी शख्स को, तो वो फौरन मुतवज्जे हो जाता है, वो कह अलर्ट हो जाए, सुस्ती भी तारी हो तो वो चाको चौबद हो जाता है। मैं दुरुस्त बात कर रहा हूं ना? ये सुंदर सईद साहिबा यहाँ पर हमारे पास सामने स्क्रीन में इनका नाम नजर आ रहा है, तो जैसे ही किसी का नाम लिया जाता है तो वो बिल्कुल मुतवज्जे हो जाते हैं, वो जाग जाते हैं। जाहिद रशीद साहब जिस तरह यहाँ पर मौजूद हैं, मुतवज्जे हो गए हैं। तो ऐसा ही होता है कि जैसे ही किसी का नाम लिया जाता है तो वो मुतवज्जे हो जाता है। तो अगर आप दरसगाह में मौजूद हैं और दरसगाह में मुख्तलिफ लोग मौजूद हैं, उन लोगों के नाम लेना शुरू कर दें, और हर बात के साथ आप थोड़ी थोड़ी देर बाद, दो दो तीन तीन मिनट बाद, आप कह रहे हैं नवान साहब ऐसे ही है ना, बात दुरुस्त है? वो कहेगा जी बिल्कुल दुरुस्त है। कभी आप मुतवज्जे हो जाए कि अहमद साहब
ठीक फरमा, यानी आप, मैं बात समझा पा रहा हूँ जी, आप एग्री करते हैं, आप इत्तेफाक करते हैं, तो छोटे छोटे सवालात या फिर उनको मुखातब करके बात कर देना, तो इससे तवज्जो बढ़ जाती है और तो अलर्ट रहता है बंदा और फ्रेश रहता है, वो थकता नहीं है। वरना ये होता है कि एक ही बात को या एक ही मौजू को सुनते सुनते इंसान बसा औकात सुस्त हो जाता है, या बाज़ औकात सोचों की परवाज कहीं और चले जाती है। उनको क्लास में इंगेज रखना, मुतवज्जे रखना, ये बहुत जरूरी होता है। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि आपकी दरसगाह में आने वाली शख्सियात और अफराद, उनकी जिस्मानी और जहनी कैफियत क्या है, जज्बाती कैफियत क्या है, तो फिर आप उनसे मुखातब होते हैं कि भाई इस कैफियत के हामिल मुझसे अफराद मिले हैं, आपका ये काम नहीं बनता कि आप उनसे शिकवे करें, यार क्या सुस्त लोग हो तुम, क्या सोते हुए हो, तुम्हें पता नहीं मैं इतनी दूर से सफर करके आया, कोई 400 किलोमीटर से, और आपके लिए आया, और मैं सारी रात सोया नहीं, वो नहीं किया, ये नहीं किया, और तुम लोग किस मिट्टी के बने हुए। ये करना, जब इस अंदाज से गुफ्तगू की जाती है, इंसल्ट की जाती है लोगों की, मुखातबीन की, तो उसका नतीजा ये निकलता है कि लोगों की जो सीखने की सलाहियत है वो उसका ग्राफ माइनस में चला जाता है, वो नीचे हो जाता है, वो शर्मिंदगी महसूस करना शुरू हो जाते हैं, बजाय इसके कि वो मुतवज्जे होकर बात को सुने, बात पर तवज्जो करें, वो अपनी जात पर तवज्जो करना शुरू हो जाते हैं, वो शर्मिंदगी महसूस करना शुरू हो जाते हैं, लर्निंग कैपेसिटी जो होती है उनकी वो कमजोर होना शुरू हो जाती है। तो इसलिए ऑडियंस को इंगेज रखना, मुतवज्जे रखना, ये बड़ा जरूरी होता है। अगर ऑडियंस इंगेज रहेगी, मुतवज्जे रहेगी, तो जाहिर है कि वो आपकी बात को सुनेगी। और फिर ये है कि ये लोग क्यों आए और आप क्यों वहां पर मौजूद हैं, सीखने और सिखाने के लिए। जब सीखने और सिखाने का जो मरहला है वो थका देने वाला होगा, वो उकता देने वाला होगा कि कब जान छूटेगी, कब छुट्टी होगी, कब हम यहां से जाएंगे, तो सीखना सिखाना क्या रह जाता है। काम, बड़ी ही काम की बात, बहुत ही आला बात, जब अगला बंदे को आप थका देते हैं, उकताहट का शिकार कर देते हैं, तो भाई आपकी काम की बात की भी कोई वैल्यू या कदर नहीं रहती, कीमती से कीमती बात भी अपनी जो वैल्यू होती है वो खो देती है। इसलिए अपनी बात की वैल्यू को वैल्यू आपने खुद देना है, कीमती बात है तो उसको कीमती ही रखना है, कौड़ियों के मोल कहीं पर फेंक नहीं देना होता, बल्कि काबिले कदर बात है तो उसकी कदर अफजाई करवाएं, लोगों को मुतवज्जे करें कि अहमद साहब ये बड़ी अहम बात है, बड़ा अहम नुक्ता है, अब्दुल्ला साहब गौर से सुने। जब अब्दुल्ला साहब को कहा कि अब्दुल्ला साहब गौर से सुने, तो वो चाको चौबंद हो जाता है। तो इसलिए लोगों को मुतवज्जे रखना, लोगों को तैयार रखना। देखें, आपका सुनाना मुकम्मल कब होता है, जब अगला बंदा उस बात को सुनकर समझ ले, और जब वो समझे ही ना, वो जब पूरी तरह मुतवज्जे ही ना हो, तो आपका सुनाना कोई किसी काम का हुआ? आपने गोया कि अपनी जो बात है वो मुकम्मल की ही नहीं। तो इसलिए जरूरी हो जाता है कि आप अपने मुखातबीन को पहचाने, उनकी जहनी कैफियत से आगाह हो, जिस्मानी कैफियत से आगाह। छुट्टी होगी, छुट्टी के बाद लोगों को आपके सामने बिठा दिया, भाई छुट्टी के वक्त लोग बैठे हैं तो वो खुशी से नहीं बैठे, खुशी से नहीं बैठे, तो आपने कितनी बात उनको बतानी है, कितनी नहीं बतानी। वालिदैन है, बच्चों को जबरदस्ती आपके पास बिठा दिया, जब आपके पास बिठाया और आप इंतहाई संजीदा गुफ्तगू करना शुरू कर दें, या फिर ये है कि उनके जो बुराइयां या खामियां उनके अंदर पाई जाती हैं उन पर लान तान शुरू कर दें, या जहन्नम के वईदे सुनाना शुरू कर दें, या फिर कहें कि भाई ये तुम हो मुसलमान, ये ऐसे होते हैं मुसलमान, इस तरह की बातें शुरू कर दें। वो पहले बेचारों को जबरदस्ती बिठाया गया, जबरन यहां पर लाया, आप उनकी जज्बाती कैफियत को जाने बगैर वाजो नसीहत करना शुरू हो जाएं, तो ये आपकी वाजो नसीहत उनको जहर लगेगी, जहर लगेगी। भाई ये मौका क्या है, कितनी बात आपने इनको सिखानी है, कितनी नहीं सिखानी, कौन सी बतानी है, कौन सी नहीं बतानी। उस्ताद उस्ताद होता है, उस्ताद को मालूम होना चाहिए कि कितना बताना है, कितना नहीं बताना, कितना सिखाना है, कितना नहीं सिखाना। कहीं पर किस्से सुनाना, सुनाकर बात मुकम्मल करनी होती है, कहीं पर कुछ लतीफों का सुना सुना कर चंद एक दो तीन जुमले उनको बस सुनाने होते, कहीं पर सिर्फ जनरल गुफ्तगू और गपशप लगानी होती है, मकसूद सिर्फ उनसे ताल्लुक मजबूत बनाना होता है, बॉन्डिंग मजबूत बनाना होती है, कि वो लोग जबरन आए लेकिन
यहां बैठकर उनको खुशी महसूस हो, उनको हो कि यहाँ आना तो यार बड़ा अच्छा लगा, हम जो समझ रहे थे वैसा नहीं है, तो आप उस वक्त ताल्लुक बने। ये जिस्मानी कैफियत, ज़हनी कैफियत और जज्बाती कैफियत का मुखातब की जानना इंतहाई ज़रूरी होता है। मुसावकात मिली जुली के ऑडियंस होती है, मिले जुले लोग होते हैं, मिले जुले लोगों के साथ आप मिला जुला गुफ्तगू करते, जरूरी नहीं होता जो कुछ आपने तैयार किया सारा का सारा उंडेलना है, सारा का सारा वहां पर जानना है इल्म कि इतना भाई मैंने मुताला किया, रातों को जागा हूँ, प्रेजेंटेशन तैयार की है, बड़ी मेहनत की है, कोशिश की है, अब सारी की सारी इन पर मुसल्लत करूंगा, ये करीने इंसाफ नहीं होता। अगर दौरान कोर्स शागिर्द सुस्ती का मुजाहरा करे तो उनसे कोर्स के हवाले से सवालों का जवाब करना शुरू कर दे। जो अगली बात शुरू करनी है इससे पहले ही बात क्लियर हो जाएगी। इस तरीके से दुरुस्त जवाब देने वाले अफसाई भी हो गए, गलत जवाब देने वाले अलर्ट भी हो जाएंगे। हाँ, इसमें एक खास ख्याल रखना यह होता है कि जब आप सवाल करें तो सवाल जिन अफराद से किया जा रहा हो, कोशिश करें कि ऐसे अफराद से सवाल करें जिनको जवाब आता हो। आपका मकसूद क्या है? मकसूद सिखाना है या शर्मिंदा करना है? अब देखिए, कोई भी काम करना है वो बामकसद होना चाहिए, वो तय होना चाहिए भाई मैं क्यों कर रहा हूं। अगर आपका मकसूद यह है कि नलायकों को पकड़ना है और उनको तंबीह करनी है तो ठीक है, उनसे पूछ लें। मकसूद आपका याद करवाना है तो जिनको जवाब आता है पहले उनसे सुने, ताकि जिनको नहीं आता उनके जहन में भी बात आ जाए और वो भी याद कर लें। मकसूद वाज़े होना चाहिए, सोचा समझा होने चाहिए, और मकसूद के नताइज उनसे आगाह होना चाहिए, फिर आप कोई भी अमल करें जो आप करना चाहते हैं। तो हाथों का भरपूर इस्तेमाल करें, हाथों का इस्तेमाल करें, और आपके जो अल्फाज हैं वो हाथों के साथ उनकी यकसानियत होनी चाहिए। जैसे अल्फाज और कलिमात आप मुंह से अदा करें, हाथों की हरकत और सकनात उसके मुताबिक होनी चाहिए। और इसको चेक करने के लिए आप बड़े आईने का इस्तेमाल करें, उसके सामने खड़े होकर गुफ्तगू करें और देखें कि आपके हाथों के इस्तेमाल दुरुस्त है या दुरुस्त नहीं है, बेढंगा तो नहीं है। आपकी जो ये जिस्मानी हरकत हैं, जिस्मानी हरकत जो बॉडी लैंग्वेज है, इसको भी आप जरूर नोट करें कि आपकी जिस्मानी हरकत वो ठीक होती है लोगों के सामने नहीं होती, कौन सा बेहतर लगता है, कौन सा हरकत ऐसी है जहां पर आपको बेहतरी की जरूरत है, इसका भी आप ख्याल रखें। और इसी तरह जब आप जुबान इस्तेमाल करें तो आम फहम जुबान इस्तेमाल करें, आम फहम, और इसमें ख्याल रखें कि बाज़ औक़ात ऑडियंस मुख्तलिफ तरह की होती है, कुछ अंग्रेजी जुबान से वाकिफ होते हैं और कुछ उर्दू से वाकिफ होते हैं और उन्हें अंग्रेजी समझ नहीं आती और कुछ को उर्दू समझ नहीं आती, तो फिर आप अंग्रेजी और उर्दू के दोनों कलिमात और अल्फाज इस्तेमाल करें और दोनों के मानी और मतालिब जरूर करते चले जाएं, ताकि लोगों को वो बात समझ आती चली जाए, उर्दू वालों को भी समझ आ जाए, जो अंग्रेजी जानते हैं अंग्रेजी समझते हैं वो भी इन बातों से आगाह होते चले जाए। जी, बात को अगर आप कमेंट किया करें तो पूरा लिखा करें, बॉडी लैंग्वेज का यूज। अच्छा चलें, आप अलर्ट रहने के लिए लिख रही हैं, मैं भूल गया था, ठीक हो गया जी। तो मैं उम्मीद है कि बात समझा पाया हूँ। ऑडियंस को, लोगों को, मुखातबीन को इंगेज रखना, मुतवज्जे रखना, वो आपकी बात को सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, ये बहुत जरूरी होता है। और जब सामने लोग मौजूद हों तो लोगों की आंखों में देखना, लोगों की आंखों में देखना, चेहरों का मुशाहदा करना, चेहरों को पढ़ना, हर एक को तवज्जो देना, भरपूर तवज्जो देना। और उस्ताद बसावकात अपनी क्लास से उठकर लोगों के पास चला जाए जो ज्यादा सुस्त हो रहा हो, जो ज्यादा सुस्त हो रहा हो उसके पास चले जाएं और पास जाकर उसको मुखातब करें। तो अगर बड़ी क्लास है तो बड़ी क्लास में आप घूम फिर सकते हैं, क्लास के दाएं तरफ चले जाएं, बाएं तरफ चले जाएं, जब घूमे फिरेंगे आप तो लोग चेहरे भी इधर उधर फेरेंगे, लोगों एक ही जगह पर स्टक नहीं होंगे, एक ही जगह पर रुककर वो थक नहीं जाएंगे, तो इंगेजमेंट बढ़ जाती है, तवज्जो बढ़ जाती है। तो ये जो आई कॉन्टेक्ट है ये बहुत जरूरी होता है कि लोगों की आंखों में देखें, चेहरों को पढ़ें, मुतवज्जे करें। जब आप किसी की तरफ देख रहे होते हैं तो अगला बंदा खुद भी अलर्ट हो जाता है। ठीक हो गया जी। ऑनलाइन में बॉडी लैंग्वेज की जगह आवाज की ऊंच नीच, बिल्कुल आवाज का उतार चढ़ाव ये इंतहाई अहमियत का हामिल है और ये सीखना चाहिए कि भाई आपका जो
आवाज का उतार चढ़ाव है वो दुरुस्त है या दुरुस्त नहीं है, और इसको इम्प्रूव करना चाहिए, बेहतर बनाना चाहिए, और आवाज की जो यकसानियत होती है एक उसलूब की, वो भी इतनी मुफीद नहीं होती, वो भी बेहतर करने की जरूरत है जी। और इसी तरह जो ऑनलाइन क्लासेस होती है उसमें मुख्तलिफ स्क्रीन्स का तब्दील होते रहना, स्क्रीन को बदल देना, ये भी एक अच्छा साइन होता है। या फिर ये है कि ऑनलाइन में आप लिखना शुरू हो जाते हैं, लिखकर मुख्तलिफ चीज़ें दिखाते हैं और कुछ डिजाइनिंग बना लेते हैं, तो ये भी लोगों को इंगेज रखता है। ठीक हो गया जी। तो फिर यह है कि लोगों की जिंदगी से रिलेट करें चीजों को, जो भी आप पढ़ा रहे हैं उसे रिलेट करें, उसका ताल्लुक लोगों की जिंदगी से जोड़ें, ये बात याद रखिए, ये इंतहाई अहम बात है, और ये इसको पल्ले बांध लीजिए, और ये इतनी अहम बात है कि अगर आप इस एक नुक्ते और पॉइंट को अपने वास, अपने लेक्चर, अपने खुतबा, अपनी तकरीर या अपने किसी भी कोर्स और अपनी क्लास में इसे अप्लाई करेंगे, तो याद रखिए आपकी जो क्लास की तासीर है, जो क्लास की तासीर है, वो कई गुना बढ़ जाएगी, वो कई गुना बढ़ जाएगी, आप खुद महसूस करेंगे। और वो है कि जो पढ़ाया जा रहा है उसे जिंदा मौजू के तौर पर पढ़ाएं, उसे लोगों की जिंदगी के साथ मुतालिक करें, रिलेट करें, ताल्लुक को जोड़ें, लोगों को महसूस हो कि ये जो सिखाया जा रहा है ये मुझसे मुतालिक, मेरी जात से मुतालिक, मेरे प्रोफेशन से मुतालिक, ये तो मेरे लिए है और मैं इसको इस्तेमाल कर सकता हूँ। ये मालूमात बराए मालूमात हरगिज नहीं है, इसे इस्तेमाल किया जा सकता है, इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। तो फिर यह है कि वो जो मौजू है वो लोगों को फायदेमंद भी महसूस होगा, लोगों को समझ भी आएगा, भाई जो बात उनकी जिंदगी से मुतालिक होगी वही तो समझ में आएगी। जिस बात को हम इस्तेमाल ही नहीं कर सकते, अपना ही नहीं सकते, वो मालूमात बराए मालूमात तो हो सकती है, कमा हक्कुहु उसको समझना बस औकात मुश्किल होता है। इसके लिए आप यूं कर सकते हैं कि कुछ चीजों का आप ऑनलाइन, आजकल तो बड़ी सर्च करें तो तलाश करने से सब कुछ मिल जाता है, किसी की भी कोई तस्वीर या पिक्चर दस्तियाब हो तो उस पिक्चर और तस्वीर को जरूर आप लोगों को दिखाएं, समझाएं, लेकर आएं। कोई मौजू ही खुश्क हो तो उसे कैसे पुरकशिश बनाएं, बड़ा ही जबरदस्त सवाल है, बहुत ही जबरदस्त सवाल है। देखें मौजू खुश्क है तो इसकी लेसन प्लानिंग करें और हर रोज की लेसन प्लानिंग करें। जब भी आपने उस मौजू को पढ़ाना है तो उसकी लेसन प्लानिंग होना जरूरी है। मतलब ये हुआ कि कोई भी सबक है आप पढ़ाएंगे तो भाई मैं क्यों पढ़ा रहा हूं, इसका मकसद क्या है, कौन से ऐसे अहदाफ है जो इस सबक के जरिए हासिल होंगे, और इस सबक के पढ़ने के बाद तलबा व तालिबात में काबिलियत क्या क्या आ जाएगी, ठीक है, और ये सबक कितने हिस्सों पर मुश्तमल है, पहला हिस्सा ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, इस सबक में आसान बातें कितनी हैं, और जो मुश्किल मकाम है उसके लिए एक अलग से उन्वान रख लें कि ये बड़ा दिलचस्प मकाम है इस सबक का, जो मुश्किल मकाम है उसकी तौजीह तशरीह इस अंदाज से कर दें। तो जो खुश्क भी मौजू हो तो उसे हिस्सों में तकसीम करके उसके मकासद को बयान करके उसमें एक वैरायटी लाकर आप उसको पुरकशिश बना सकते हैं। और जब हर रोज ही आप सोचेंगे कि इसमें वैरायटी कैसे लेकर आनी है तो पुरकशिश बन सकता है। मिसाल के तौर पर कभी आप ये लेसन प्लानिंग इस अंदाज से लोगों को बताएंगे, कभी व्हाइट बोर्ड का इस्तेमाल करेंगे, कभी एक क्वेश्चनेयर सवाल नामा एक तैयार करके लाएंगे उसी मौजू से मुतालिक, और आसान सही गलत हो या मुख्तसर क्वेश्चंस हो या फिर एक खाली जगह पूर करनी हो इस तरह का, तो ये मुख्तलिफ जब तनव्वो उसमें लेकर आएंगे और कोशिश करेंगे आसान से आसान और लोगों को समझ में आता चला जाए, तो फिर ये है कि वो पुरकशिश किसी हद तक आप बना लेंगे उसको। मतलब ये हुआ कि जितना आप सोचेंगे किसी मौजू से मुतालिक और उतने ही रास्ते आपके सामने आते चले जाएंगे। हिफ्ज करने वाले बच्चों की तवज्जो कैसे बरकरार रखी जाए, उन्हें टास्क देकर
कि भाई ये जो टास्क सबक याद करना है ये 15 मिनट में याद होना चाहिए। जब एंड टाइम लिखा होगा कि इसका एंड टाइम ये है और ये काम मुकम्मल करना है, तो जाहिर है कि तवज्जो इससे बढ़ जाएगी, एक पॉइंट। दूसरा ये है कि कुछ देर बाद जब आप महसूस करें कि बच्चे एक ही रूटीन में आ रहे हैं और अब थोड़ा सा उकता गए हैं, सिट स्टैंड करवा दें, उनकी जगह तब्दील करवा दें और ब्रेक करवा कर उनकी कोई फिजिकल एक्टिविटी करवा दें, तो 2-3 मिनट की एक्टिविटी होगी, 2-3 मिनट का कोई उठक बैठक होगी, तो दोबारा तवज्जो बरकरार हो जाएगी। हाँ, टास्क जरूर दिया करें, हर चीज एक टाइम बाउंड होनी चाहिए हिप्स के बच्चों के लिए कि ये काम कितनी देर में उन्होंने कंप्लीट करना है। टीचर, कैन यू टेल मी हाउ कैन वी फोक फेमस आर? मैं आपकी बात को नहीं समझ पाया, ये कोई सवाल आया एकेडमी मींस। जो बच्चे पढ़ाई में दिलचस्पी लेना ही ना चाहते, उनमें शौक कैसे जगाया जाए कि वो अपनी जिम्मेदारी कैसे? जबरदस्त सवाल है, देखिए ये बड़ा आसान है, मुश्किल नहीं है। तो बच्चे को बच्चा समझकर पढ़ाएं और जो पढ़ा रहे हैं उसमें इंटरेस्ट खुद लें और खुद कहानी बना दें उसकी और दिलचस्पी पैदा कर, खुद दिलचस्पी लेना शुरू कर दे। देखें जो उस्ताद होता है, उस्ताद की किसी भी सब्जेक्ट में या किसी भी सबक में जितनी वो दिलचस्पी खुद पैदा करता है, दिलचस्पी खुद लेता है, उतनी ही शागिर्द की दिलचस्पी आना शुरू हो जाती है, और जितना वो किसी सबक से उकताता है उतना ही वो क्या उसे कहते हैं, स्टूडेंट भी ऐसा ही होता है। मिसाल देता हूँ आप इसकी, तो मैं अभी एक जुमला बोलूंगा और आप लोगों ने उस जुमले को दोहराना है, ठीक है, मेरे साथ साथ दोहराना है आपने उस जुमले को। बच्चे की दिलचस्पी कैसे बनाएं? आप इसको दोहराएंगे, बच्चे की आप इसको मेरे साथ दोहराएंगे, बच्चे की दिलचस्पी पढ़िए, बच्चे की दिलचस्पी। अब ये देखें कि मुख्तलिफ उसलूब और लहजे में मैंने इस एक जुमले को दोहराया, और जिन्होंने मेरे साथ दोहराया होगा अपनी जगह पर बैठकर, जिस अंदाज से मैं दोहरा रहा हूं और इसका उसलूब को बदल रहा हूं, वैसे ही बदलना शुरू हो गए। अगर मैंने आवाज को बुलंद किया तो आवाज बुलंद होना शुरू हो जाएगी, और मैं आवाज को पस्त करूंगा तो पस्त होना शुरू हो जाएगी, आवाज को आहिस्ता करूंगा तो आहिस्ता होना शुरू हो जाएगी, और अगर उस्ताद किसी चीज को मुश्किल समझे तो वो मुश्किल समझना शुरू हो जाएगा। तो दिलचस्पी खुद पैदा कर लें, कहानी का अंदाज ले आए और बच्चे को साथ लेकर चलें, उंगली पकड़ कर लेकर चलें, एक एक लफ्ज बच्चे का दोहराएं, उसे कहलवाएं भाई पढ़ो। ये जो बड़ी उम्र के अफराद होते हैं, उन्हें मैं किसी जमाने में अरबी पढ़ाता रहा हूं, तो बच्चों की तरह जिस तरह ये 1-2 क्लास के बच्चे होते हैं, उन्हें कहलवाया करता, पढ़े जी, मा हाजा हाजा किताबुन, पढ़िए हाजा किताब उन, 2 दफा 3 दफा किताब हाथ में पकड़कर बार बार उनको दोहराना। तो जब इस तरह दोहराया जाएगा और बच्चे को इंगेज किया जाएगा तो बच्चा खुशदिली से ये काम करेगा। लेक्चर नोट करवाने का तरीकाकार समझाएं, क्योंकि आज के दौर में लिखने का रवाज कम हो रहा है। चलिए इस मौजू पर कभी हम रखेंगे गुफ्तगु, लेकिन सरदर्स सिर्फ इतना ही है कि आपको पता होना चाहिए कि एक है लेक्चर नोट करवाना, एक है लेक्चर नोट करना। तो मेरा ख्याल है कि ये जो सवाल है ये नोट करवाने से ज्यादा नोट करने से मुतालिक होगा। आप इसको दोबारा कर लीजिए, बेहतर यही होगा। उस्तादे मोहतरम, मैं एक बात अर्ज करना, एक मिनट, जी उस्तादे मोहतरम एक बात अर्ज करना चाहती हूँ कि मेरे मुशाहदे की में ये बात सामने आई कि अक्सरियत में ब्लॉक करने की बुरी बदतरीन आदत देखेगी। ब्लॉक करने कुछ कोर्सेज में फीस जमा करवाएंगी, मगर जब ग्रुप एडमिन और उस्ताद से कोर्स के मुतालिक ज्यादा सवाल किए गए, तो गुस्से से नंबर ब्लॉक कर दिया गया। मकसद ये है कि कुछ लोग कोर्स का आगाज और एड उमदा तरीन देते हैं, मगर अपने रवैये से नई नस्ल को कुछ सीखने से महरूम कर देते हैं। जी ये अहम सवाल है, और चूंकि हम कोर्सेज से मुतल्लिक ही पढ़ रहे हैं तो रेलिवेंट भी है, मुतल्लिक भी है।
देखें लोगों का रवैया, लोगों का बर्ताव जो भी है वो लोगों का है, हमारा क्या होना चाहिए फोकस इस बात पर है। एक तो ये है कि अगर जब भी आप कोई कोर्स करना चाहें तो जहां से करें वो रिलायबल होना चाहिए, यानी काबिल एतमाद इदारा हो जहां से आप कोई कोर्स करें। और फिर यह है कि सवाल जो है आप करना चाहते हैं, तो क्या आपका सवाल दुरुस्त है या दुरुस्त नहीं, और आप जिनसे सवाल कर रहे हैं उनसे मुताल्लिक है या मुताल्लिक नहीं है। और फिर इसके साथ साथ ये भी है कि ऐसा तो नहीं कि अगली शख्सियत बहुत मसरूफ है और बार बार आप सवाल किए ही जा रहे हैं। देखिए लोगों के हालात अहवाल मुख्तलिफ होते हैं, मसरूफियात भी होती है, बाज़ औक़ात कहीं वो इंगेज भी होते हैं, तो बाज़ कोर्सेस ही इस नौयत के होते हैं कि उनके सवालात के जवाब देने ही देने हैं और सवाल भी मुतालिक होता है। बाज़ औक़ात सवाल ये इस तरह का भी आ जाता है कि क्लास में सारा पढ़ा दिया, वाजे कर दी, बिल्कुल वाजे बात है, और वहां पर या लिखी हुई बात, लिखी हुई हिदायत सारी दे दी गई है, उनको पढ़ना नहीं, उनको देखना नहीं, क्लास को सुनना नहीं, और सवाल बराए सवाल ही करते जाना है। या एक जो उसूली बात है वो बता दी गई, उसूली बात सुनने के बाद उस पर गौर व फिक्र करना, समझना, इसको छोड़कर सिर्फ उसी उसूल की जो फ्रुआत है उनसे मुतल्लिक बेजा सवाल करते रहना, हमें अपने रवैये पर नजरसानी की जरूरत है, एक बात। और दूसरी जो बात है, जो सवाल हम कर रहे हैं तो कैसी अगले बंदे से हमने जवाब लेना है, कैसी अगला बंदा आसानी के साथ हमें जवाब दे दे, तो सोच समझ कर तसल्ली के साथ गौर व खोज करके आप एक टू दी पॉइंट बेहतरीन सवाल करें और अगले बंदे की आसानी को देखते हुए जवाब उनसे ले ले। तो बाकी यह है कि वो क्लास का फॉर्मेट क्या है, क्लास का अंदाज क्या है और उसमें तय क्या हुआ था, ये एक जाहिर है कि उससे मुतल्लिक बात है। मैं जब से ग्रुप में ऐड हुई आज पहली क्लास ली है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है। अच्छा जी, एक सवाल और शॉर्ट कोर्स पर चाहिए या नहीं, ऑन साइट सिलसिला है 6 माह पर मुश्तमल, बिल्कुल फीस रख सकते हैं। देखिए ये इंतजामी मामला है और इंतजामी मामला के दोनों पहलू हैं, बाज़ औक़ात फीस रखना ज्यादा मुनासिब होता है और बाज़ औक़ात फीस रखना नहीं मुनासिब नहीं होता, ये आप पे डिपेंड करता है कि आपके अहवाल हालात क्या है और इंतजामी हवाले से आप को क्या करना चाहिए, ये मुख्तलिफ पहलू हैं। आगाज कोई कर रहा है, अभी इब्तिदा है, तो जाहिर है कि इदारे का कोई नाम नहीं है, आपका नाम नहीं है, तो फ्री क्लासेस करवाएं और बाद में आप फीस रख सकते हैं। अगर क्लास में कोई सवाल रिकॉर्डिंग सुनने के बाद हो तो मुमकिन, बिल्कुल मुमकिन है, क्यों नहीं है, आप सवाल कर सकते हैं, रिकॉर्डिंग सुनने के बाद कर सकते हैं, जब चाहें आप सवाल करें, सवाल करना तो अच्छी बात है जी। बिल्कुल, ये जवाब भी आ गया। जैसे एक ट्यूशन टीचर को एक वक्त में एक क्लास के बच्चे को ही नहीं पढ़ाना होता, काफी सारे बच्चे होते हैं, मुसलसल एक ही बच्चे को तवज्जो नहीं दी, ऐसे में क्या किया जाए, जब ए ट्यूशन पढ़ा रहे हैं और मुख्तलिफ बच्चे आपके पास मौजूद हैं, तो हर बच्चे की जो प्रोग्रेस है वो बढ़नी चाहिए और हर बच्चे का होमवर्क मुकम्मल होना चाहिए, तो आप हर बच्चे को उसकी जरूरत के मुताबिक आप वक्त देंगी, और जब आपने एक जिम्मेदारी ली है तो एक्स्ट्रा वक्त भी दे सकते हैं, और किसी बच्चे को फेवर की जरूरत है तो एक्स्ट्रा फेवर भी दी जा सकती है। बहरहाल ये इंतजामी नौयत का इंफरादी नौयत का मसला है, और अगर कोई भी इस हवाले से मजीद परेशानी हुई तो बिल्कुल आप सवाल कर सकते हैं, तो इस हवाले से आपको रहनुमाई दे दी जाए। उस्ताद साहब, क्लास में ऐसे तलबा हैं जो बिला झिझक बोल देते हैं, लेकिन बाज़ ऐसे हैं जो अंदर से कमाल कमल का रखते हैं लेकिन बोलने में कुछ हिचकिचाहट होती है, और उस्ताद ऐसे कोई तवज्जो नहीं दे रहा होता, इस तरह वो आगे नहीं, तो जाने के लिए उस्ताद को किस तरह तरबियत दी जाए, उनके जिम्मे असाइनमेंट लगाई जाए ऐसे तलबा जो बोल, बल्कि सभी तलबा के जिम्मे लगाए जाए, मुख्तलिफ मौजूआत दिए जाएं और वो मौजूआत क्लास के सामने आकर वो पढ़ाएंगे, प्रेजेंटेशन देंगे, लोगों को बताएंगे, और इसी तरह बच्चों के ग्रुप्स बनाकर कुछ बच्चों के ग्रुप्स बना दे, मिसाल के तौर पर 2 ग्रुप बन गए हैं, एक ग्रुप 5 सवाल करेगा, दूसरा ग्रुप 5 सवाल करेगा, और इसमें हम तय कर सकते हैं कि
जो बच्चा एक दफा सवाल कर ले वो दोबारा नहीं करेगा, फिर दूसरा सवाल करेगा। तो इस तरह बच्चों को बोलने पे आप खुद लगाएंगे। और फिर यह है कि किसी और मौके पर बच्चों को सही सवाल करने का अंदाज और तरीका वो भी सिखाएंगे कि भाई सवाल करना कैसे होता है और उसका दुरुस्त तरीका क्या होता है, तो ये भी आप सिखा सकते हैं। उम्र में बड़ी हैं तो उनको किस तरह मुखातब करूं नाम लेते हुए? ज्यादा बड़ी हैं तो अम्मा जान कहा जा सकता है, बाजी कह सकते हैं। तो इस तरह के अच्छे अलकाबात इस्तेमाल करने चाहिए और अच्छे अंदाज से लोगों को से पेश आए। जी चले जी, मुख्तलिफ सवालात भी आ गए, उन सवालात के जवाबात भी आपको मिल गए। अपनी ऑडियंस को अपने साथ अटैच करना ये एक इंतहाई अहम बात है कि जो लोग आपके साथ जो आपके स्टूडेंट्स हैं, आपके तलबा व तालिबात हैं, उनके साथ आपका ताल्लुक बड़ा मजबूत होना चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर आप कोई शॉर्ट कोर्स करवा रहे हैं ऑन साइट और ऑन साइट लोग आते हैं आपके पास, तो कोशिश करें कि हत्तुल इम्कान ये कोशिश होनी चाहिए कोई चाय शाय जरूर होनी चाहिए उनके लिए, चाय का बंदोबस्त हो या कुछ खाने का बंदोबस्त हो जाए तो ये बहुत अच्छा है। और चाय पर आप उनके साथ गपशप लगाएं और उनके साथ घुल मिल जाएं और उनकी सुने अपनी सुनाएं, ये बहुत जरूरी बात है। या फिर ये है कि एक तवील सेशन है, 2-3 घंटे की क्लास है और उसके दरमियान में आप वक्फा चाय का रखें और उस दौरान लोगों में घुल मिल जाएं, ये नहीं है कि अलग होकर बैठें, घुल मिल जाएं उनके साथ गपशप लगाएं। तो उस सूरत में ये होगा कि एक तो लोगों के साथ आपका ताल्लुक मजबूत हो जाएगा और दूसरा जो है वो ये है कि लोगों का फीडबैक भी आएगा, लोगों का फीडबैक भी आएगा, लोग आपकी गुफ्तगू से मुतालिक बताएंगे भी और आपसे सवालात भी करेंगे, लोगों के जहन में क्या चल रहा है, लोग क्या सोच रहे हैं वो भी आपके इल्म में आएगा, लोगों की तरबियत दुरुस्त नहज पर होना शुरू हो जाएगी, लोगों के मिजाज नफ्सियात उनके हालात उनके घरेलू माहौल और दीगर बातों से आप वाकिफ होंगे। और फिर सबसे अहम बात कि लोग जब आपके साथ जुड़ेंगे तो फिर जुड़े ही रहेंगे। अगर लोगों के साथ बॉन्डिंग आपकी मजबूत नहीं होगी, लोगों के साथ अलग स्लैक नहीं होगी, लोगों के अंदर उठना बैठना आपका नहीं होगा, तो फिर यह है कि लोगों के साथ आपका ताल्लुक मजबूत नहीं हुआ अभी। तो ये ताल्लुक की मजबूती बहुत जरूरी है। इसी तरह ऑनलाइन क्लासेस में आप ये जरूर करें, मिसाल के तौर पर इसमें थोड़ा लिहाज एक होता है कि बहुत जल्दी बहुत ज्यादा फ्री हो जाना, ऑन साइट में तो जाहिर है कि आप आमने सामने होते हैं, कुछ बातचीत हो जाती है, चेहरे के तासुरात पढ़ लेती हैं और दीगर चीजें हो जाती हैं। ऑनलाइन में बहुत जल्द किसी के साथ फ्री होना बिल्कुल भी मुनासिब बात नहीं, लेकिन अगर दर्सगाह में कोई छुट्टी कर ले, दर्सगाह में कोई छुट्टी कर ले तो आप जरूर उनका हाल अहवाल पूछें, खैरियत तो है, कोई मसला तो नहीं, और अगर बीमार हूं तो उनको खूब दुआएं दें, उनका हाल अहवाल जरूर पूछा करें। इस तरह एक ताल्लुक की बनना शुरू होता है। और अगर क्लास ऑनलाइन शुरू हुए कुछ देर हो गई है, कुछ वक्फा गुजर गया है, तो फिर यूं करें कि एक क्लास ऐसी भी होनी चाहिए जिसमें आप गपशप लगाएं, लोगों के हाल अहवाल लें क्लास शुरू होने से पहले या क्लास के बाद, और उनके साथ हालचाल पूछें, कुछ गुफ्तगू होनी चाहिए, क्लास से हटकर भी गैर रस्मी भी गुफ्तगू होनी चाहिए ताकि आपका ताल्लुक लोगों के साथ मजबूत हो। ताल्लुक मजबूत होगा तो तालीम व तअल्लुम और तरबियत के मकासद आसानी के साथ हासिल किए जा सकते हैं। अगर ताल्लुक कमजोर होगा मजबूत नहीं होगा तो जाहिर है कि तालीम व तअल्लुम और तरबियत के मकासद का जो हुसूल है वो फिर आसानी से मुमकिन नहीं होगा। कोर्सेज में हिस्सा सब लेते हैं लेकिन शुरू होने के बाद लोग ग्रुप लीव कर जाते हैं, कोर्स छोड़ देते हैं जिस जोश से शामिल होते हैं, फिर बीच में छोड़ जाते हैं, ऐसे लोगों का क्या तरीकेकार इख्तियार करना चाहिए? व्हाट्सएप पर जो कोर्स करवाए जाते हैं उनको बेहतर कैसे बनाएं? जी एक बात तो ये है कि ऐसा तो होता है और आपने ऐसा करना है या नहीं करना है, यानी लोग आए और छोड़कर चले जाएं, लीव कर जाएं, लोग ज्यादा देर तक चलें या ना चलें, अगर आपने ज्यादा लोगों तक बात पहुंचानी है तो आप ऐसा करें, और लोगों ने तो ऐसा करना ही है, लोग गैर संजीदा हैं, बहुत ज्यादा गैर संजीदा हैं, तो खैर रहें वो तो है।
दूसरा तरीका ये है कि अगर आप कहते हैं कि नहीं मैंने बस सिलेक्टिव लोगों तक पहुंचाना है, तो आप फॉर्म बनाएं, लोगों का दाखला लें, उनका इंटरव्यू करें, और इंटरव्यू करने के बाद मुंतखब लोगों को आप अपनी क्लास में शामिल करें। और ये बात जहन में रख कर आप क्लास में शामिल करेंगी कि जितने लोगों का आपने इंतखाब फॉर्म फिल होने के बाद आपने मुंतखब किया, लोगों को इंटरव्यू किया, इंटरव्यू में से इंतखाब किया, उसमें से भी 50% हो सकता है कि क्लास छोड़ जाए। ये एक अमूमी रुझान है, इसको आप एक हकीकत समझे कि ऐसा होगा तो सो होता रहेगा। तो मैं ये कर रहा था कि लोगों के साथ आपका ताल्लुक होना चाहिए, एक बॉन्डिंग होनी चाहिए। आप कहीं पर जाते हैं दर्स के लिए, जरूरी नहीं कि वक्त पर पहुंचे और जैसे ही वक्त खत्म हो तो आप फिर भाग आए, आप उधर रुक जाएं, थोड़ी देर बैठें, उनके साथ गपशप लगाएं, शुरका आपके पास आए, सवाल जवाब हो, गुफ्तगु हो, ये जरूरी है। उनके साथ ताल्लुक बनाना, फौरन वापस आ जाना, ये ठीक नहीं होता, दुरुस्त नहीं होता। आप वहां पर बैठेंगे, लोगों के साथ गपशप जरूर करेंगे। जी, तो हमने इबलाग के कुछ जो तुरक हैं उनको पढ़ा, मुअस्सिर इबलाग के आलात को पढ़ा, और बीच में हमने जो सबकी मंसूबा बंदी है, ये तफसीली तो हमारे सेशन का हिस्सा नहीं थी, तो इसको इसका एक तारुफ जो था वो भी हमने पढ़ लिया, और इसके साथ ऑडियंस को कैसे इंगेज रखना है, कैसे उनको अपने साथ जोड़ना है, इसके हवाले से भी हमने तफसील के साथ डिस्कशन की। तो अभी शॉर्ट कोर्सेज के हवाले से अगर किसी का कोई और सवाल हो तो वो ज़रूर कर सकता है, वगरना ये है कि हमारा जो शॉर्ट कोर्सेज की 3 नशिस्तें थीं, वो 3 नशिस्तें अपनी इख्तिताम को पहुंची हैं, मुकम्मल हो गई हैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि शॉर्ट कोर्सेज के हवाले से काफ़ी हद तक आपको पास चीज़ें आ चुकी हैं, और अब आपका काम है कि एक शॉर्ट कोर्स उसका खाका, ज़रूरी नहीं कि मुकम्मल तफसील, एक खाका खाका आप ज़रूर तैयार करें, और तैयार करके किसी भी शॉर्ट कोर्स का, वो किसी से भी मुतालिक हो सकता है, वो कुरान मजीद से मुतालिक हो सकता है, वो तफसीर क्लास हो सकती है, हदीस है, फिकी अहकाम है, या अकायद है, या जो भी है, उसका एक खाका आप तैयार करें, और तैयार करके इंतज़ामिया को भेजें, इंतज़ामिया चेक करें, और मुझे भी आप चेक करवा सकते हैं, ताकि हमने जो कुछ सीखा है तो उसको ज़रूर हम अमल का हिस्सा बनाए। एक बात हो गई, और दूसरा यह है कि बहुत सारी बातें उस एटीट्यूड और उस रवैये और उस ज़ौक की थी कि जो शॉर्ट कोर्स करवाते हुए या करते हुए उसकी तैयारी के अलावा जब आपने उसको डिलीवर करना है, उसमें जो ज़रूरी उमूर हैं उन उमूर की तरफ निशानदही की गई। मैं उम्मीद करता हूँ कि जब भी आप कहीं पर कोई क्लास पढ़ा रहे होंगे या फिर कहीं पर कोई बात या लेक्चर दे रहे होंगे, तो ज़रूर ये बातें आपके जहन में आएंगी, और आप इन्हें अपने अमल का हिस्सा बनाएंगे, और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये मुफीद साबित होंगी। सीरत कोर्सेज के लिए बड़ी ख़वातीन को जो के अनपढ़ होती हैं, कैसे इंगेज किया जाए, कभी एक जुबान वाली और कभी दो जुबानों वाली ख्वातीन सामने होती हैं, यहाँ तो इस सिलसिले में क्या किया जाए, कहानी का उसलूब हो, सीरत के वाकयाती अंदाज से सीरत को पढ़ाया जाए, और एक आध नुक्ता या एक दो बातें उनके अमल के साथ ज़रूर जोड़ दी जाएँ, उनसे हमें क्या सबक मिलता है, लेकिन वाकयात के अंदाज में उनको आप बतलाएँ, पढ़ाएँ। शॉर्ट कोर्स मुहैया करने का फरमाया था, न जाने कब फरमाया था, मुझे तो याद नहीं है। बहरहाल ये है कि आइंदा किसी क्लास में हम कुछ कोर्सेज का इंट्रोडक्शन करवाएंगे, वो इंशाल्लाह आइंदा कभी आ जाएगा। ठीक है।
तो 1 मिनट हम वेट कर लेते हैं, अगर कोई आपका सवाल है तो ठीक है, वगरना फिर हम इजाज़त चाहेंगे आपसे, और अल्लाह ताला हमारा यहाँ पर मौजूद रहना और इस मौजू से मुतालिक कुछ मालूमात पढ़ना सीखना सिखाना अपनी बारगाह में कबूल भी फरमाए और हमारे अमल का हिस्सा भी बनाए। और ज़रूरत है कि हम जो हमें फ़र्ज़ मनसबी सौंपा गया, जब दस्तारे फजीलत हमारे सर पे रखी गई, हमें ये बतलाया गया कि भई आप आलमे दीन हैं, आप दाई हैं, अब आप मुअल्लिम हैं, और आलमे दीन होता ही मुअल्लिम है, जहाँ पर भी जाता है जिस जगह पर भी जाता है उसका काम ही तालीम और तरबियत और दावत होता है। तो कैसे तालीम दावत और तरबियत को हमने मुअस्सर बनाना है, तो इस हवाले से जाहिर है कि ज़रूरी है कि हम खुद अपनी तरबियत करें, अपनी खुद तरबियत हासिल करें कि कैसे हम अपने इस फर्ज़ मनसबी को अहसन अंदाज से सर अंजाम दे सकते हैं। तो इसी हवाले से ये काविशें चल रही हैं, ये कोशिशें चल रही हैं, और आप लोग इसके साथ जुड़े हुए हैं। अल्लाह ताला हम सबको बेहतर से बेहतरीन और आला से आला तरीन अपने फर्ज मनसबी अपनी जिम्मेदारी को अदा करने की तौफीक अता फरमाए। जी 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 कोर्स के हवाले से जो फीस रखी जाती है उसके मुतल गाइड कर दे। मैं समझा नहीं हूँ बात, फीस रखी जाती है तो उसके मुतालिकात से मुराद क्या है आपकी? कुछ तलबा बसाओकात बहुत मसला बनाते हैं कोर्स के हवाले जो फीस रखी चाहे कम ही क्यों ना हो। जी ऐसा है कि आप यूं कर सकते हैं कि फीस जो आपने रखनी है तो आप ये खुद तय करेंगे कि आपने फीस ज्यादा रखनी है कम रखनी है, कोर्स को फीस सबीलिल्लाह रखना है या फिर यह है कि वो पेड होगा और उससे आपके अखराजात और दीगर मामला पूरे होंगे। अगर आपने इस तरह करना है तो फिर एक सूरत यह होती है कि जो लोग दूसरे तलबा की फीस अदा कर सकते हूँ तो आप उनसे दरख्वास्त लिखवाते हैं और कहते हैं कि आप दरख्वास्त लिखिए कि आप इस कोर्स को मुकम्मल करेंगे, तो फिर यह है कि आपकी जो फीस है वो या आप कह दें कि आप खुद दे देंगे या इदारा स्पॉन्सर करेगा या कहीं फंड से आपकी फीस दी जाएगी, इस तरह की बात की जा सकती है। दूसरी सूरत यह है कि उनसे फीस इब्तदाअन ले ली जाए और बाद में उनको वापस कर दिया जाए, किसी को जमानती लिया जा सकता है इस मामले में, जो फीस का मसला बताते हैं कि भाई आपकी कोई जमानत दे दे तो फिर यह है कि आप शामिल हो जाएं। आमतौर पर देखा ऐसे ही गया है कि जो लोग फीस के मामले में जो कोई मसला या इशू बताते हैं फिर वो कोर्स जारी नहीं रख पाते, बीच में ही छोड़ देते हैं। आप अपने तजर्बात अपने इंतजामी मामलात को देखते हुए कोशिश ये करें कि यकीनी बनाएं कि जो लोग अगर कोई तालिबे इल्म फीस नहीं दे सकता तो फिर वो दरख्वास्त लिखे और जमानत दे और फिर उसके जिम्मे हो कि भाई वो कोर्स किसी हाल में छोड़ नहीं सकता, उसका कोई आप पॉलिसी या मैकेनिज्म कोई बना सकते हैं। चलें जी ऐसा है कि इन नशिस्तों का खुलासा भी आप लिख सकते हैं। खुलासा भी लिख सकते हैं, अहम निकात भी लिख सकते हैं, और जो तलबा व तालिबात इदारे के साथ मुंसलिक हैं उनको तो लाजमी किया जाए कि वो एक कोर्स का खाका बनाए और उस खाके को आप लोग चेक करें इंतजामिया, और उसके बाद मुझसे भी शेयर कर लें और मेरा फीडबैक भी ले लें। ऑनलाइन कोर्सेज में अमल कैसे करवाया जाए? देखिए जब आप कोई बात बताते हैं ना तो बताई हुई बात को अमल का हिस्सा बनाने का मशवरा आप दें कि कैसे ये अमल का हिस्सा बनेगी, कैसे हमारे अमल में चीज आएगी। जब बार बार दस्तक दी जाती है अमल अमल, ये इल्म अमल के साथ ताल्लुक है इसका, ये अमल में लाएंगे तो फिर फायदा होगा, जब बार बार दस्तक दी जाती है तो अमल का हिस्सा किसी हद तक बन जाती है। फिर यह है कि आप कोई एक ऐसा सवालनामा तैयार करें जिसमें अमलन किए हुए काम से मुतालिक मौजूद हो कि आपने इस पर कितना अमल किया या कैसे अमल किया, या अमल का हिस्सा बनाने के लिए आप कुछ तहरीर करें जहां पर उन्हें लिखना पड़े।
जिस तरह अमल में आने की काफी वो हो जाती है। उस्ताद जी आप ये नशिस्त दोबारा भी रखें ताकि मजीद जो सवालात रह गए हैं वो हम कर लें और बेहतरीन तरीका से हम कोशिश करवा सकें। ये रिकॉर्डिंग मौजूद है इन नशिस्तों की और आप इन रिकॉर्डिंग से फ़ायदा उठाएं। रिकॉर्डिंग मौजूद है, रिकॉर्डिंग से फ़ायदा उठा लीजिए। चलें हजरात, बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर अता फरमाए। और शॉर्ट कोर्सेज से मुतालिक किसी का भी कोई सवाल है तो इंतज़ामिया के ज़रिए से वो अपना सवाल भिजवा सकते हैं, तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश ये होगी कि आपके सवालात के जवाबात ज़रूर दिए जाएँ। अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए और हमारे इस बैठने को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। और कबूलियत का एक जो अमली नतीजा या आप कह लें कि कबूलियत की जो अमली शक्ल है वो ये होती है जो कुछ हमने पढ़ा हो उस पर अमल करना शुरू हो जाए तो ये कबूलियत की आप कह लें पहला कदम, पहला स्टेप या पहला इशारा होता है। इसी पर इक्तफा करते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु।